नमस्कार, हिमाचल एग्ज़ाम हब में आपका स्वागत है। आज दिनांक 4 नवंबर 2022 और एचपीएसएससी हमीरपुर कंडक्ट करवा रहा है क्लर्क सेक्रेटरीट का पेपर, जिसका पोस्ट कोड है 962। ये टाइपिंग टेस्ट पेपर है डे 4 का और ग्रुप है ये 3rd एंड 4th। ये लिखा हुआ ग्रुप 3rd एंड 4th ग्रुप का ये टाइपिंग टेस्ट पेपर है। तो इसमें आप देख लीजिए, थोड़ा-सा मुझे लगता है कि थोड़ा-सा डिफ़िकल्ट था ये वाला टाइपिंग टेस्ट का पेपर। तो इसमें एक तो डेट्स दे रखी थी, कॉमा इन्वर्टेड कॉमा भी दे रखे थे। वैसे कुल मिला के ठीक था पेपर, ऐसे ये मॉडरेट जैसा पेपर था ये टाइपिंग टेस्ट का। तो ये हो सकता था ईज़िली क्लियर, जिसने टाइपिंग करी हो अच्छे से 2-3 मंथ, तो उसका हो सकता था ये। तो आप चेक कर लें इसका ये डिफ़िकल्टी लेवल कैसा ये पेपर है, उस हिसाब से आप अपनी तैयारी रखें आगे भी टाइपिंग टेस्ट की, जो हमीरपुर बोर्ड कंडक्ट करवाएगा टाइपिंग टेस्ट का पेपर। इन्हीं पेपरों से आप अपनी प्रैक्टिस करें। और इसमें स्पीड मांगी गई थी आपकी 30 वर्ड पर मिनट और इसमें 5% गलतियाँ आपकी एक्सेप्टेबल थी। और अगर हम बात करें इसकी पीडीएफ की, तो पीडीएफ मैं इसका टेलीग्राम ग्रुप हिमाचल एग्ज़ाम हब के नाम से टेलीग्राम ग्रुप है, वहाँ पे इसकी पीडीएफ बना के डाल दूँगा। और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक भी दे दूँगा टेलीग्राम ग्रुप का, तो आप वहाँ से डाउनलोड कर लें पीडीएफ। और वैसे भी जो भी एचपीएसएससी हमीरपुर कंडक्ट करवाता है पेपर, उन सारों पेपरों की पीडीएफ मेरे टेलीग्राम ग्रुप हिमाचल एग्ज़ाम हब पे आपको मिल जाएगी। तो आप वहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करके। ये आप चेक कर लें। ये था आज का पैराग्राफ। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।